अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवैसी ऑटोज़। आज जो मैं टॉपिक बना रहा हूँ वो इंजन के साउंड के हवाले से बना रहा हूँ। इसका साउंड बिल्कुल ख़राब है और क्यों ख़राब है, किस वजह से ख़राब है, ये सारी डिटेल इसी वीडियो में दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें। काइंडली मेरी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पर न्यू व्यूवर हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो न्यू मैकेनिक गए हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलते हैं, पहले इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करके आपको इसका साउंड भी सुनाएंगे, फिर आगे चलकर आपको इसका हल भी बताएंगे। तो आपने इसी का आवाज़ भी सुना और अब मैं आपको इस आवाज़ को सेट करने का तरीका भी बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। लेकिन जो न्यू मैकेनिक होते हैं वो बिगिन चेंज करने की कोशिश करते हैं कि इंजन में आवाज़ आ रहा है या क्लच बक्से से आवाज़ आ रहा है या टैमक चेन चेंज करने की कोशिश करते हैं, टैमक चेन से आवाज़ आ रहा है या इसके टैपर जो होते हैं वो फुल टाइट कर देते हैं कि ये जो आवाज़ आ रहा था टैपट से आ रहा था वो टैपट भी फुल टाइट करके इसको स्टार्ट करते हैं, फिर भी ये आवाज़ ख़त्म नहीं होता। तो सबसे पहले आपने इसी आवाज़ को जो है वो कैसे सेट कर सकते हैं और इस आवाज़ को आप कैसे चेक कर सकते हैं ये आवाज़ किस चीज़ का है। लेकिन ये जो आवाज़ आ रहा है ये जस्ट इंजन से नहीं, हेड से आ रहा है। तो हेड के मेन पार्ट्स कौन से हैं जो हमें चेक करने होते हैं। तो सबसे पहले आपने हेड की जो टिक्की है वो खोलनी होती है। हेड की टिक्की इसलिए खोलनी होती है कि इसके केम के बुश होते हैं जो हमें चेक करने होते हैं। और सबसे पहले आप इसका ऑयल भी चेक करें। ऑयल जो है ये बिल्कुल ही ख़राब हो गया है, ये काफ़ी टाइम से जो है इसका ऑयल भी नहीं चेंज किया गया। लेकिन अब मैंने ये टैमक चेन चपड़ी जो खोली है ये जस्ट केम के बुश चेक करने के लिए खोली है। तो ये आप देख सकते हैं इस बुशों के अंदर कितनी ज़्यादा पले है। ये आप देख सकते हैं, मैं जैसे ही स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस टैमक चेन को हिला रहा हूं तो ये बिल्कुल ही केम हिल रही है, यानी कि इसके जो बुश हैं वो ख़त्म है। तो सबसे पहले आपने ये केम बाहर निकाल कर इसको चेक करना होता है। अगर केम ख़त्म है तो आप पार्ट्स वाले से न्यू केम लेके इसमें फिट कर सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना होता है, इसके बुश भी चेक करने होते हैं। अगर इसके बुश ख़त्म हो तो आपने लेथ मशीन से जो है वो लगवा लेने हैं। एक बुश जो होता है वो पीतल का लगता है जो फ्रंट वाला है, जो प्लग साइड से होता है वो सिल्वर का होता है। तो आपने ये बुश जो है न्यू लगवा लेने हैं, उसी के बाद जाके ये आवाज़ ख़त्म होता है। लेकिन हमारे न्यू मैकेनिक काफ़ी इसी आवाज़ की वजह से परेशान रहते हैं कि ये आवाज़ कौन सा है और कहाँ से ये आ रहा है। तो इसका जो आवाज़ आता है वो केम से होता है। केम के 2 अदद बुश होते हैं और राकर भी होते हैं। ये केम जो है साइड पे चलती है तो इसी वजह से ये आवाज़ आता रहता है। इसी का जो आवाज़ आ रहा है इसी हेड के मसले से इसी इंजन में आवाज़ आ रहा है, इस केम की वजह से ये आवाज़ आ रहा है। केम के बुश जो हैं वो बिल्कुल ही ख़त्म हैं। ये केम के बुश आप खराद वाले से लगवा कर और केम न्यू डालकर फिट करेंगे तो इंशाल्लाह ये आवाज़ भी ख़त्म हो जाएगा। और यही इसी आवाज़ को सेट करने का तरीका है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।